काट वाट दे सही टाइम पर सही जगह होना, सही टाइम पर सही बात करना और सही टाइम पर सही काम उठाना, इसी को लक कहते हैं। सही वीडियो ने एंड तक देखिया करो। रखना मैं वीडियो बना मैं पैर रखा राजे तू पैर रखना साजी ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਖੈਰ ਹੈ नहीं ठीक है ਤੇ ਮਾਰੇ ਅੱਖ ਦੋ ਤਾਂਗੇ नौ बंदे खोते ने ਗੱਡੀ ਦੇ ਬਣਾ चार भाई चढ़ा के बना के काट वाट दे अस्सलाम वालेकुम। ਅੱਜ ਜੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀਡੀਓ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਜੀ। ਉਮੀਦ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਏਗੀ ਜੀ। ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਲਾਈਕ ਕਰੋ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਤੇ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ। ਤੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨ ਦੇ ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਭਾਈਆਂ, ਸ਼ਾਇਦ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਿਆ ਕਰੋ ਨਾਲ ਨਾਲ। साफ चलता है अभी घास से पहने यार हां आई मोड़ से पड़े बस
ज्यादा नहीं बनता नहीं कुछ भी नहीं होता डबल सर्विस स्टार्ट हो जाता है बड़ी सिंगल है उतर दे रेंग पाया तो गुजारा होया लाल को रेंग लाल हाजी वाल नहीं वहां पे पाया सिलेंडर मगर नहीं ना थोड़ा खराब मगर आपके हॉस्पिटल नहीं कोई तो रेंग के पास ही कोई एक फले होता है अगे गुटका दे जुड़ींदा हूं गुटका नहीं दे सकिंदा रेंग बाकी दे 5 पायो ओ दुकान अलमारी है 2 पायो काम सही करना है ठीक नहीं ठीक है थोड़ी तबीयत है For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.